राम राम भाई सारा भाई ने। आज हम अपने इसमें से ट्रैक्टर के टब को खोल लेते हैं। इसके अंदर पत्ती के अंदर बैंड आ गया। बैंड आने का कारण था खेत में ट्रॉली फंसने की वजह से ट्रैक्टर जो आगे से उठकर टब जो है वो इंटोर हो गया। इसके लचीलेपन की वजह से ये टब जो है ना मतलब सिकुड़ने की वजह से इसकी सारी पत्ती वगैरह आप देख सकते